हेलो, इसमें हमारे टीवी से पटाखा फूटने की आवाज़ आ रहा है। तो चलो हम आपको इसमें ओपन करके दिखाते हैं इसमें क्या फ़ॉल्ट है। तो दोस्तों ये रहा हमारा पीसीबी और हम इस पटाखे की आवाज़ हमारे एसटी केब से आ रहा था, जिससे हमारा एसटी केब पूरी तरह से ख़राब हो गया था। ये देखो दोस्तों, हम इसकी जगह पर नया एसटी केब लगा लिए हैं, तो देख सकते हैं आप। और हमारे बेस में कुछ भी सोल्डिंग था, उसे हम भी पूरी तरह से सोल्डिंग कर दिए हैं। तो चलो हम आपको बेस को लगाकर इसमें आपको वोल्टेज चेक करके दिखाते हैं। तो ये रहा हमारा मल्टीमीटर। अब हम इसमें चलो एसी लाइन देते हैं। चलो दोस्तों, आपको हम इसमें एसी लाइन देकर दिखाते हैं। तो देखो हमारा यहाँ पर 110 वोल्टेज बन रहा है और चलो हमारे पास यहाँ 180 वोल्ट भी बन रहा है। तो चलो आपको स्क्रीन पर ले जाकर दिखाते हैं। दोस्तों इसको वीडियो पूरा हमारे